18 तारिख पर्यंत वर्षार मिलबनी निस्तार। सक्रिय मौसुमी ट्रफ लाइन प्रभाव में राज्यर अधिकांश जिले में सामान्य मध्यम धरणर वर्षा हेब। बंगोपसागर में सृष्टि होता घूर्णिबलय शनिवार लघुचापर रूप नेब। सारा राज्य में पुणी प्रबल वर्षा आरंभ हेब। आसंता काली 13टी जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी करा जायछि। 14 तारिख में प्रबल अति प्रबल वर्षा पाई उत्तर ओडिशा समेत 15 जिला को सतर्क कराइछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। पुरी, खोर्धा, गंजाम, नयगढ़, जगतसिंहपुर, कटक, केन्द्रापड़ा, कंधमाल, रायगड़ा, गजपति, जाजपुर, ढेंकानाल एवं कलाहांडी में 70 ରୁ 200 मिलीमीटर पर्यंत वर्षा होबार संभावना रही। उपरमुंडे प्रबल वर्षा एवं पश्चिमबंग में सृष्टि होगाकु थिबा संभाव्य लघुचाप प्रभाव में तलमुंडे प्रबल वर्षा हेब। फल महानदी समेत देवी, ब्राह्मणी, बैतरणी, सुवर्णरेखा एवं जलका नदी में बन्या स्थिति आसीपारे बोली पाणीपाग केन्द्र सतर्क कराइछि। 15 तारिख पर्यंत उत्तर पश्चिम एवं पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर अशांत रहिबो। तेणु मत्स्यजीवी को गभीर समुद्र को न जावाक परामर्श दिया जायछि। ब्यूरो रिपोर्ट, मोबाइल न्यूज 24/7।